স্ত্রীর সাথে অশান্তি আর সেই সময়ে স্ত্রীকে ধাক্কা দেয় স্বামী স্বামীর ধাক্কায় মাথা দেওয়ালে লেগে শুরু হয় রক্তক্ষরণ টড়িঘড়ি স্বামী এবং তার বন্ধুরা আশঙ্কাজনক অবস্থায় মহিলাকে নিয়ে যায় হাসপাতালে কিন্তু পথেই প্রাণ যায় ওই মহিলার এই ঘটনায় স্বাভাবিকভাবেই স্বামীর বিরুদ্ধে স্ত্রীকে খুনের অভিযোগ উঠেছে ঘটনাটি ঘটেছে শিলুকুরি মেট্রোপলিটন পুলিশের মাটিগাড়া থানার উত্তরবঙ্গ মেডিকেল কলেজ ও হাসপাতাল আউটপোস্ট এলাকায় মাটিগাড়া থানার পুলিশ সূত্রে জানা গিয়েছে শনিবার রাতে উত্তরবঙ্গ মেডিকেল কলেজ আউটপোস্ট এলাকার বাসিন্দা কিশোর ভগতের সাথে তার স্ত্রীর কথা কাটাকাটি চলছিল সেই সময় কিশোর ভগত তার স্ত্রীকে মারধর করে অভিযোগ কিশোর ভগত তার কে এমনভাবে হুমকি দিয়েছিল যে এই কাণ্ড ঘটে এই ঘটনা নিয়ে মাটিগাড়া থানার উত্তরবঙ্গ মেডিকেল কলেজ আউটপোস্টে অভিযোগ দায়ের করেন কিশোর भगतের স্ত্রীর বাপের বাড়ির লোকজন গতকাল রাতে গ্রেফতার করা হয় কিশোর भगतকে গোটা ঘটনার তদন্ত শুরু করেছে মাটিগাড়া থানার উত্তরবঙ্গ মেডিকেল কলেজ আউটপোস্টের পুলিশ সোমবার ধৃত কিশোর भगतকে শিলগুড়ি আদালতে তোলা হয় मेरा वाइफ का लिए मेरे को ये किया है क्लेम किया है जब मैंने उसको मारा है मगर एक पूरा गलत बात है मैंने उसको नहीं मारा मेरा वाइफ का मृत्यु वो मेरे से डिस्कस करने आया मेरे से झगड़ा चल रहा था सात दस दिन से ठीक है हम अपना दुकान में रहते थे क्योंकि पूरा झमला होता था लड़का के सामने उसी कारण लड़का मतलब और ज़्यादा परेशानी में आ जाता था तो हम उसी लिए दुकान में जाके सोते थे ठीक है दुकान में सोते थे तो दुकान में सोने के कारण तो मेरा वाइफ वहीं पर चला गया दुकान जब बंद करते हैं तब तो उस टाइम नौ बजे चला गया जाके मेरे से अच्छा से बातचीत कर रहा था चलो घर चलो घर में एक साथ रहेंगे ठीक है बच्चा का जरूरत है तो हम भी उसका बात मान रहा था ऐसा बात नहीं तो नहीं मान रहा था उसका बात मान रहा था ठीक है अचानक वो आराम से बोला रास्ता में बातचीत कर रहा चिल्ला चिल्ली हो रहा है ऊपर जाके बात करता है ठीक है तो हम बोला चलो ऊपर बात किया बात करने के बाद अचानक वो क्या गया अच्छा अच्छा बात बोलते बोलते मेरा मोबाइल लेके वो भागने लगा भागने लगा और दीवार से जाके टकरा गया ठीक है दीवार से टकरा गया उसके बाद गिर गया तो मैंने उसको साथ साथ उठाया उठा के इमरजेंसी लेके आया मेडिकल में फिर वहाँ पर डॉक्टर ने थोड़ा देख के उसके बाद बोला जो नहीं, नहीं।